हेलो हेलो भाई लोग, कैसे हो सब भाई। सबसे पहली बात, हैप्पी क्रिसमस टू ऑल भाई। आज हम कुछ मतलब क्या करें यही सोच रहे थे। सोचा कि चलो रैंडम प्लेयर के साथ जीवानेट चैलेंज कर देते, लेकिन मतलब ये जो बंदे हैं ना रैंडम प्लेयर, बात ही नहीं करते, या फिर मेरी बात को समझ नहीं पाते, या फिर मेरे से बात करना ही नहीं चाहते। तो छोड़ो यार, वो करे या ना करे, आज अपन करेगा ओनली जीवानेट चैलेंज, देखते हैं कितना किल होता है। तो भाई वीडियो को पूरा देखें। अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट शेयर करो, सब्सक्राइब करो। और भाई जिसको भी डीजे लोग या फिर कोई बंडल या फिर कुछ कैरेक्टर चाहिए तो अपना यूआईडी कमेंट में लिखो, ठीक है, आपको मिल जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं कि एक एक को मिलेगा, सबको मिलेगा ब्रो, ठीक है। आज बस करो, आज हम आ गए हैं आदम चाचा के साथ जीवानेट चैलेंज। भाई वीडियो को पूरा देखो। अरे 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 रुक जा यार, क्या यार नागमणि लेकर जाएगा क्या? ओ भाई ओ भाई ओ भाई, थोड़ा सा, अरे हेड क्यों नहीं लग रहा है यार? सुबह का पहला मैच ऐसा ही होता है यार। चलो, ओ चलो भाई, मतलब कहाँ भागोगे आदम चाचा से, कहाँ भागोगे यार? कमाल करते हो पांडे जी। तो भाई पहला राउंड आज अपन के खाते में ऐड हो गया है, पहला मैच। चलो अपन कुछ नहीं लेगा, ठीक है। या फिर क्या खरीद लूँ, क्या खरीद लूँ, भेस्ट वेस्ट खरीद लूँ क्या? हाँ चलो भेस्ट खरीद लेते, कोई बात नहीं। अरे भाई ये लोग बात क्यों नहीं करते, मतलब क्या ही बताऊं यार। चलो सब अच्छे प्लेयर हैं। देखो ना, मतलब आदम चाचा इस गेटअप में कितना कूल लग रहा है, कूल आदम चाचा, ठीक है। हाँ थंबनेल में यही लिख दूंगा, कूल आदम चाचा। चलो कोई बात नहीं। और सामने बंदे शायद, रुको रुको, मेरा तो रेंज नहीं जाएगा, उनके पास शायद डिजिटल या फिर वेक्टर होगा। थोड़ा सा समझ कर खेलना पड़ेगा मेरे को। अरे रुको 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 रुको, जरा सब्र करो। और भाई बंदे को डाउन कर दिया। चलो इस बल को, अरे अरे कुछ दिखाई नहीं दे रहा। अरे किसको डाउन कर दिया? बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अरे अरे एक ही गोली का था क्या? चलो रुको रुको, तुम्हें पहले, मेरे दोस्त को पहले बचा लेता हूँ। अरे भाई पीछे से पड़ रहा है। चलो वन लग गया। कहाँ मारोगे बे? अरे यार, अरे यार आज क्रिसमस के दिन भर क्यों गुस्सा कर रहे हो? रुक जाओ थोड़ा। अरे अरे किधर है बंदा, किधर है? क्या ही बताऊं यार, सुबह सुबह खेलने में कितना तकलीफ हो रहा है। और पीछे से बंदा, अरे रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा। अरे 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 अरे, चलो कोई बात नहीं, डाउन हो गया। चलो आराम से, यहाँ पर हमारा 2 किल हो गया, मतलब जीवा नाइट के साथ हमारा 2 किल हो गया कंप्लीट। अरे अरे अच्छा, अरे चलो यार, मेरे को तो बंदे भी नहीं दिखाई दे, कहाँ मतलब घूम रहा हूँ, कहाँ ऊपर से मार रहा है। ये बंदे भी ऐसे ही करते हैं हमेशा। चलो मतलब प्रॉमिस के मुताबिक कुछ भी नहीं लेंगे, ठीक है, ओनली जुआ नेट लेंगे। चलो रिपेयर किट थोड़ा सा ले लेते हैं, ग्लोबल ले लेते हैं। अरे भाई ग्रेनेड का तो कोई काम ही नहीं है, लेकिन ऐसे ही ले लेते हैं। चलो पैसा है ना, आप उनके पास बहुत पैसा है यार। अभी गरेना का सारा गन भी खरीदेंगे अभी, देखो। अरे भाई ये इतना उछल क्यों रहे यार, मतलब उछलने से प्रो बन जाएंगे क्या? अरे ये लोग ना शायद मेरे को नुबड़ा समझ रहे हैं, मतलब आदम चाचा और जो नया खेलते हैं वो आदम से ही खेलते हैं, तो फिर उनको खेलने में मतलब थोड़ा सा टाइम भी लगेगा ना। ये बात नहीं समझते, नुबड़ा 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 बोलते हैं। अरे नुबड़ा कौन है यार? नुबड़ा वो होता है जो मतलब अपने दोस्त को रिवाइव नहीं करता, अपने दोस्तों से मतलब ज्यादा प्रो बनने की कोशिश करता है, अकेले घूमता है, वही नुबड़ा होता है। मैं बोलूंगा वही नुबड़ा होता है। अरे गेम सब मजा के लिए खेलो यार। चलो बंदे किधर है यार? एक बंदा तो हमारे दोस्तों ने उनको मतलब खत्म ही कर दिया। अरे भाई किधर है? अरे भाई आजा आजा आजा। अरे वो है क्या? नहीं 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 नहीं, नहीं। ऊपर, अरे भाई ऊपर बंदे है। चलो ऊपर बंदे, थोड़ा सा इंतजार, रुको चाचा सबर करो, अपन जा रहा है, 1 सेकंड रुक जाओ। अरे भाई, अरे भाई लग जाए। अरे भाई चलो कोई बात नहीं। चलो कितना मतलब अच्छा ग्लोबल डाला, नहीं तो हम भी खत्म हो जाते हैं यहाँ पर। अरे भाई यार बंदे किधर है? और 2 ही बंदे बचे हैं ना, अपन को किल मिलेगा या नहीं मिलेगा? अरे भाई वीडियो बना रहा हूँ यार, किल दे दो कोई। अरे भाई किधर है बंदे? एक भी किल चलेगा यार, एक भी किल दे दो, अपन को नीचे कूदना ही पड़ेगा।
अरे भाई वहाँ पर बंदे से, अरे भाई रुको यार, आदम चाचा जा रहे हैं, रुको। अरे अरे अरे, अबे क्या यार, क्या मतलब सुबह सुबह ये हो रहा है देखो, मतलब हेड भी नहीं लगता यार सुबह सुबह, क्या यार, हैंडसेट नहीं हुआ है ना इसीलिए। चलो कोई बात नहीं, अपन को किल नहीं मिला मतलब, इसलिए बहुत क्या बोलते हैं, मतलब दिल से बुरा लगता है यार जब भी किल नहीं मिलता यार। चार ही किल हुआ है अपन का सिर्फ। उफ उफ, बहुत ठंड है ना ब्रो। अरे भाई, अरे आदम चाचा शायद ये मतलब रेड कलर का मतलब वो जो लाइन है ना उसको पार करके चला जाएगा, या फिर तोड़ रहा है, ऐसा ही कुछ कर रहा है यार। आदम चाचा ऐसे ही जब भी बैठता है ना, जैसे कि मतलब क्या क्या बोलते हैं उसको, जोर से मतलब बाथरूम जाना है यार। अरे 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 अरे, उसको डाउन मत करो यार, वो मेरा शिकार है। अरे रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा। चलो कोई बात नहीं, अपन का मतलब एक भी किल चलेगा यार, एक भी किल बहुत होता है। चलो मेडिकेट मार लेते हैं, और किल की दिक्कत ही नहीं है। चलो फिर भी ढूंढते हैं, ठीक है, बंदे किधर है। ओ मिल जाओ, कब तक जवानी छुपाओगे रानी, बाहर आ जाओ जीवन से, मतलब गोली खाओगे रानी। अरे भाई अरे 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 अरे, अरे, चलो चलो चलो, उसको डाउन करो, उसको डाउन करो। अरे आप, अरे अरे संभल के संभल के संभल के संभल के संभल। Are you comedy me? अरे भाई चलो, अरे सामने देख यार, नुबड़ू है यार, तुम्हारा भाई नुबड़ू है यार, तुम कैसे कर रहे हो यार, कहाँ भागोगे। चलो यहाँ पर हमने कर लिया मस्त वाला भैया, इस बात के लिए एक लाइक कमेंट और शेयर कर दो। और भाई चैनल पर नहीं हो तो भाई सब्सक्राइब जरूर करो भाई, मतलब आप लोगों की सपोर्ट की मुझे बहुत ज़्यादा ही ज़रूरत है, ठीक है भाई, आप सपोर्ट करो यार, मतलब ठीक है। वो बात छोड़ो, सपोर्ट की बात छोड़ दो, अपना यूआईडी कमेंट में लिखो, जो भी चाहिए भी लिख लो, ठीक है। चलो चलते हैं इस वीडियो के साथ, बाय बाय।